लकड़ी के इस डंडे से हम बनाने वाले हैं AKM, तो वीडियो को एंड तक देखना। तो यहाँ पर सबसे पहले वो एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं जिसको हमें रिमूव करना होता है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने एरिया को रिमूव कर दिया और ये यहाँ पर कुछ इस तरीके का बन गया। इसके बाद में हम लेते हैं भाई साहब स्प्रिंग, तो स्प्रिंग को यहाँ पर लगा दिया गया है। इसके बाद में 2 पाइप्स लेते हैं और उनको यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर लगा दिया जाता है। इसको अच्छे तरीके से चिपका लिया जाता है। इसके बाद में 2 माचिस की तिल्लियाँ लेते हैं और उनको इस तरीके से यहाँ पर डालते हैं। उससे पहले आप अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम कमेंट बॉक्स के अंदर लिखकर बता दीजिएगा। और यहाँ पर इसको बनने के बाद में ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है, तो एक ही बार में ये आइटम्स को उड़ा दे रहा है।